अगर कल से एक भी मच्छर दुनिया में ना हो तो क्या होगा? लगता तो है कि अच्छा ही होगा, लेकिन मच्छर फूड चेन का हिस्सा होते हैं। उनके खत्म होने से बहुत से जानवर भी खत्म हो सकते हैं। नेचर बैलेंस मांगती है, इसीलिए मच्छरों को थोड़ा बहुत तो बर्दाश्त करना ही होगा। मज़ीद ऐसी वीडियोस के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब लाजमी करें।